डीजे संगीत बाजिबारु मरीगले 60 रु अधिक कुकुड़ा एभली अभियोग कर कुकुड़ा फार्म करथिबा जणे व्यक्ति बालेश्वर नीलगिरी थाना अंतर्गत कांडगरडी गाँवर ये हूँ घटना। गत रविवार यह गाँव में एक बह उत्सव में बरजात्री आसिता बेले डीजे संगीत अति उच्च शब्द में बाजिला। कुकुड़ा फार्म निकट में डीजे गाड़ी रखी अनेक समय धरी उच्च शब्द में संगीत बजाई बरपक्षर लोके डीजे कम शब्द में बजाइबा नेहुरा होते शब्द कमी नाला। अधिक शब्द जो 63 कुकुड़ा मरी जाइथिबार से अभियोग करछन्ती। क्षतिपूरण दाबी करी थानार से द्वारस्थ होइछन्ती। डीजे शब्द प्रभाव में हृदघातु कुकुड़ांकर मृत्यु होइथिबा अभियोग करछन्ती फार्मर मालिक। मामलार तदंत करुछि नीलगिरी थाना पुलिस। एक्चुअली मोर कल आम घर पाखर गोटे बाहाघर गला कल से राति 11:30 बेले एत जोर डीजे बजला जे मो गोटे फार्म करी से फार्म 63टा कुकुड़ा मरी जाती से डीजे साउंड मुझे कह से मत गाड़ी लॉज कले तापर हूँ से मत आज भी कहले समाधान जिते से समाधान किसी न कले आसिक थाना आश्रय कले एफआईआर देली मैडम को। शब्द प्रदूषण होती डेसिबिल एत अधिक हो जाफल मनुष्य मैंने हार्ट पेसेंट से माने हार्ट चोक कर बहुत आशंका रहा सी जिते से अत्यधिक ये घूरी बुलिकी उड़ा उड़ी कर हार्ट चोक कर मरीजे अटोमेटिकाली। तो जीवमंगल अधिकारी विजय कुमार षडंगी प्रतिक्रिया शुणुते अभियोगकारी निजे रंजित अभियोग कर थाना जे अधिक उच्च शब्द में डीजे बाजिबारु 60 कुकुड़ा हृदघात मृत्यु होती बाबद थाना मामला पहुंची। पुलिस तदंत निश्चित भाव में आरंभ कर प्रकृत में कारण कौन एवं ए बाबद निश्चित भाव में तदंत कर पुलिस तदंत केते बाट आगे से बाबद में अधिक आलोचना करने को चेष्टा करुचे। डीजे संगीत बाजिबारु मरी जाइछन्ती 60 रु अधिक कुकुड़ा बोध जोगाजोग संभवपर हो पारना। परवर्ती समय आम चेष्टा करूँ आम सहयोगी सहित जोगाजोग करने बाबद कौन अपडेट रही।